तो गाइस आज मैं अपनी महिंद्रा थार के अंदर कुछ रिपेयरिंग का काम कर रहा था, तभी मुझे एक आवाज सुनाई देती है और फिर मेरे घर पे एंट्री होती है टुकन बॉस की। एंड आज ये बंदा ब्लैक स्कॉर्पियो लेके आया था और फिर वो बंदा गाड़ी से उतर के मेरे को बोलता है, ओए माइकल, पिछली बार तो तूने मुझे क्रैश टेस्ट में हरा दिया था, आज कैसे हराएगा? मैं ब्लैक स्कॉर्पियो लेके आया हूँ। अच्छा बेटे, अगर ऐसी बात है तो आजा फिर एक और क्रैश टेस्ट कर ले, दोबारा से तुझे हॉस्पिटल पहुंचाता हूँ। फिर हम दोनों पहुंच गए एक सुनसान से हाईवे पे, पर उससे पहले थार लवर्स वीडियो को लाइक कर दो एंड जिसको ब्लैक स्कॉर्पियो पसंद है वो वीडियो को लाइक करके कमेंट में स्कॉर्पियो भी लिख देना। एंड अब अपनी क्रैश टेस्ट होने वाली है स्टार्ट और अब दोनों गाड़ियां थोड़ी देर में आपस में टकराने वाली हैं। एंड यहाँ पे फुल स्पीड में दोनों गाड़ियों की टक्कर हो चुकी है एंड टक्कर इतनी ज्यादा खतरनाक थी कि अपनी महिंद्रा थार भी इसको सरवाइव नहीं कर पाई एंड साथ ही ब्लैक स्कॉर्पियो का भी बुरा हाल हो गया है। दोनों गाड़ियां आगे से बर्बाद हो चुकी है, थार को काफी ज्यादा